बहुओं समेत चारों पुत्रों को देखकर माताएं परम आनंद मग्न हैं। वेद सम्मत विधियों तथा कुल की रीति के अनुसार वे अर्घ्य पांवड़े देती नवविवाहित जोड़ियों को परिछन के लिए महल में ले चली। माताओं द्वारा लोक रीतियां संपन्न हुईं। सभी भाइयों ने देवताओं तथा पितरों का पूजन किया। देवगण यद्यपि अदृश्य हैं, फिर भी मानो अंतरिक्ष से आशीर्वाद दे रहे हैं और आनंदित माताएं उन आशीर्वचनों से अपने अपने आंचल भर ले रही हैं। जब गुरु तथा ब्राह्मणों समेत राजा दशरथ महल में पधारे तो रानियों ने आदर सहित सबके चरण धोए, उन्हें स्नान कराया गया और भली भांति पूजे जाकर उन्होंने भोजन किया। राजा ने गाधिपुत्र विश्वामित्र की विशेष रूप से पूजा करके अपने को धन्य माना। निगम नीति कुल रीति कर अरघ पावड़े देत बधुन सहित सुत परिछि सब चली लवाई निकेत। चार सिंहासन सहज सुहाए जनु मनोज निज हाथ बनाए तिन्ह पर कुंवर कुंवर बैठारे सादर पाय पुनीत पखारे धूप दीप नई वेद वेद विधि पूजे वर दुलहिनी मंगल निधि बारही बार आरती करही व्यजन चारु चामर सिर धरही वस्तु अनेक निछावर होही भरी प्रमोद मातु सब सोही पावा परम तत्व जनु जोगी अमृत लहे उजनु संतत रोगी जन्म रंग जनु पारस पावा अंध ही लोचन लाभ सुहावा मूक बदन जनु सारद छाई मानहु समर सूर्य जय पाई। एही सुख ते सत कोटि गुण पावही मातु अनंद भाइन सहित बियाही घर आए रघुकुल चंद लोक रीति जननी करही पर दुलहिनी सकुचाही मोद विनोद बिलो के बढ़ राम मन ही मोसुकाही देव पितर पू
पूजे विधिनी की, पूजी सकल वासना जी की। सब ही बंद मांगहि बरदाना, भाइन सहित राम कल्याणा। अंत रहित सुर आशीष देहि, मुदित मातु अंचल भरि लेहि। भूपति बोलि बराती लेने, जान वसन मणि भूषण दीने। काय सुपाय राखि उर राम ही, मुदित गए सब निज निज धाम ही। पुर नर नारि सकल पहिराए, घर घर बाजन लगे बधाए। जाचक जन जाचहि जोई जोई, प्रमुदित राउ देहि सोई सोई। सेवक सकल बजनिया नाना, पूरन के दान सन्माना। देही असीस जोहार सब, गावही गुन गन गाथ। तब गुर भूसुर सहित गृह, गवन कीन्ह नर नाथ। जो वशिष्ठ अनुशासन दीन्ही, लोक वेद विधि सादर कीन्ही। भूसुर भीर देखि सब रानी, सादर उठी भाग्य बढ़ जानी। खार सकल वधवाए, पूज भली विधि भूप जेवाए। आदर दान प्रेम परिपोषे, देत असीस चले मन तोषे। बहु विधि की गाधि सुत पूजा, नाथ मोहि समरन्यन दूजा। किन्हीं प्रसन्नसा भूपति भूरी, रानिन्ह सहित लीन्ही पग धूरी। भीतर भवन दीन बरवासु, मन जुगवत रहनि पुरनिवासु। पूजे गुर पद कमल बहोरी, किन्हीं विनय पुर प्रीति न थोरी।